So a very good morning to one and all. So welcome you all with the course Fish and Shellfish Pathology. Today we are going to discuss about the diseases that is caused due to the nutritional imbalance. That is, either it may be if an organism is nutrient deficient, or if it is taken excessively, it may cause disease. Isn't it? So the basic thing that we study in case of nutritional pathology, or a nutritional pathologist having a goal that see or observe the differences in responses to imbalances in nutrient intakes. That is the deficiency or excessiveness of a nutrient. So what it causes and how, what the differences of these what it causes to fishes. Then second one is the role of nutrition in prevention of diseases and how they are applied to different scenarios. Okay, so how these nutrition can prevent the disease outbreak in case of fishes. And third one is how these nutrient contribute the cellular defense or to boost up the cellular defense to prevent the disease outbreak. Okay, so just see, if we look about the diseases, it is very much easier for us to recognize if a disease outbreak occurs due to the infectious pathogen, isn't it? So a disease is caused due to two agents. Either the disease is caused due to of two nature. It may be of infectious or either non-infectious. So infectious, when we discuss about, it is caused due to the certain microorganisms involved within this. Okay. And second one is non-infectious, when it is involved with the other factors like nutritional deficiency or excessiveness or either the genetic or hereditary cause, or maybe due to the environmental parameters that going downwards. Okay, suppose if we see a fish that is sick, or if a fish is dying, then what to do? The first and foremost thing is that you have to call a fish pathologist. So you must have to certain that you must have know about the fishes, that how we can identify those diseases which is not caused due to those microorganisms or the pathogens which are infectious in nature. So why it is written over there that easy to recognize disease, but nutritionally related disease, it's very much difficult. So how can we observe these diseases? So suppose if a disease is caused due to the pathogen, we can observe those pathogens. In case of parasite, we can observe on the fish skin or eyes or whatever. So, or if it is caused due to the bacteria or virus, we can diagnose those strains by running the PCR molecular methods or histopathology. But in case of nutritional diseases, you can see simply a sign or symptom. So the basic goals of nutrition is the prevention of disease. What they do? It optimizes the cellular activity and tissue or organ function. Because a component of a nutrition that helps in a metabolism, that helps in a cellular metabolism. And always, if nutrient is balanced, it reduces the metabolic burden that is imposed on cardiac, renal, hepatic, and musculoskeletal systems by those environmental factors. Apart from this, what happens? It also supports the cellular defenses. What we came to know from our previous studies that there are certain vitamins that they act as an immunostimulant, like vitamin C and vitamin E, that protect the tissue integrity. Now see, what are the factors that affect the feeding rates of fishes? So we must know what could be the
time period when we should provide the feed and whether if we are providing the feed, they are balanced or not. Suppose the first one is we have to look into the time of day when we are delivering these feeds on these farms. Then another one is the season, like winter or summer. So because the fishes are the poikilothermic animals, so the metabolism also affect with the fluctuating environmental temperatures. Then dissolved oxygen or other water quality variables that cause stress among these fishes. Suppose the first thing that if we look into, we have heard about that we should always feed these fishes in the morning time, but not early. It should not be at the downtime. Sir, yes. Sir, Hindi English mix करके पढ़ाइए ना. अच्छा ठीक है. तो अभी हम लोग को क्या है कि हम लोग को ये देखना होता है कि हम जो feeding है वो कब करवाएंगे. या तो हम लोग अर्ली मॉर्निंग में करवाएंगे तो क्या हम ऐसे टाइम में करवाते हैं जब हमारा सनरे आ गया होगा, जब हमारा सनलाइट आ गई होगी. ठीक है, मतलब हमारा धूप निकल गया होगा तो हम लोग तभी फीडिंग करवाते हैं. जनरली हम लोग या डाउन या डस्क पीरियड जो है उस टाइम हम लोग नहीं करवाते. व्हेन द लोएस्ट डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन लेवल अकर इन इज नॉट एडवाइजेबल. So all of you are knowing that how these dissolved oxygen parameters fluctuates within the throughout the 24 hours. Okay. जब हम लोग dark period की बात करते हैं, जब हम लोग light period की बात करते हैं, कैसे ये dissolved oxygen जो है fluctuate करता है और हम कैसे feed करवा सकते हैं. अब suppose recirculating या recirculatory aquaculture system की जब हम बात करते हैं, जहां पर oxygen level जो है वो continuously supplied होता है, तो फीस जो है वो कभी भी फेड किया जा सकता है, हम कभी भी फेड करवा सकते हैं. क्यों? क्योंकि वहां डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन का जो कंसंट्रेशन लेवल है वो थ्रू आउट मेंटेन रहता है. ओके, अब दूसरा चीज हम लोग जब डिस्कस करते हैं, ड्यूरिंग द विंटर एंड लो एट लो टेम्परेचर्स फीडिंग रेट्स ऑफ वार्म वाटर फीसेस इन पॉन्ड्स डिक्लाइन. व्हाई सो? बिकॉज इन विंटर कंडीशन और इन द विंटर सीजन द मेटाबॉलिक रेट, और एज वी नो दैट एट each 10 degree centigrade, at each 10 degree celsius, each rise of 10 degree celsius it doubles the metabolic rate of a fish. Okay, to kya hota hai, har ek 10 degree celsius jab bhi ye badhti hai, jab ye tapman badhta hai to kya hota hai ki temperature raise hoga to feeding activity jo hogi wo fish ki double ho jayegi. Theek hai, then next hum log dekhte hain feed acceptability, palatability and digestibility vary with the ingredients and feed quality. यानी कि हम इस feed ingredient में क्या डालते हैं ताकि जो acceptability हो, जो ये palatability हो या digestibility हो उस feed की बढ़ जाए. तो हमको क्या क्या देखना है? सबसे पहले ये देखना है कि a feed must be a nutritionally balanced first. It must be palatable or agreeable by the feces to accept those feeds. Okay, then another important criteria is to pay careful attention to feeding activity in order to help to determine the feed acceptance. Okay, ki feed accept kar raha hai ya nahi kar raha hai, that is the how can we come to know through the demand feeding. Theek hai, to jo demand feeding hai hum log isse samajh sakte hain ki feed kitna accept kiya ja raha hai ek fish ke dwara aur kitna nahi kiya ja sakta. Then calculate feed conversion ratio and feed efficiency ratio, and also you have to monitor the costs and track feed demand throughout the year, throughout the day. ठीक है, so there should be a proper documentation and the record keeping at your farm. Clear? तो आप लोग feed conversion ratio जानते हो, feed efficiency ratio जानते हो, I am not going to discuss on it. अब न्यूट्रिशनल पैथोलॉजी के साथ जो है हम लोग अभी क्या देखे हैं, थेरापेटिक्स में जब हम लोग देते हैं हम लोग फीड एडिटिव्स डालते हैं. आप लोग अपने कोर्स में भी पढ़े होंगे, सर्टेन कॉन्टेमिनेंट्स हो जाते, कॉन्टेमिनेंट्स भी होते हैं जब हम लोग कल्चर पीरियड करते हैं. बिकॉज द रेसिडुअल फीड सप्लीमेंट, जो रेसिडुअल फीड बच जाते हैं या रेसिडुअल एंटीबायोटिक्स व्हाट वी आर अप्लाइंग विद इन द एक्वाकल्चर सिस्टम, दैट इज क्रिएटिंग
avoc or that act as a contaminant within the aquaculture system, isn't it? Then second thing, we are discussing about the nutritional deficiency. तो न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी किससे हो सकता है? प्रोटीन डिफिशियंसी हो सकता है, विटामिन डिफिशियंसी हो सकता है, मिनरल डिफिशियंसी हो सकता है, और आइदर ये प्रोटीन आइदर जो एसेंशियल अमाइनो एसिड मतलब प्रोटीन, ठीक है ना? तो ये एसेंशियल अमाइनो एसिड डिफिशियंसी से पर्टिकुलर डिजीजेस क्या होते हैं? तो ये डाइट और डिजीज का जो कॉम्बिनेशन है दैट वी हैव टू लुक इनटू। सबसे पहले जब हम लोग आते हैं डिस्कस करने के लिए कि कौन कौन से ऐसे डिसऑर्डर्स हैं, डिसऑर्डर्स इन प्रोटीन न्यूट्रिशन, यानी प्रोटीन जो हम सप्लीमेंट करते हैं, ठीक है? प्रोटीन सप्लीमेंटेशन का हमारा जो एक बेसिक क्राइटेरिया, जो बेसिक हमारा एक ऑब्जेक्टिव होता है, वो क्या होता है? टू सप्लीमेंट एसेंशियल अमाइनो एसिड्स, ठीक है? हम लोग बोलते हैं ना प्रोटीन डाइट डिफिशियंट है, ठीक है? तो सबसे पहले हम लोग आते हैं प्रोटीन डिसऑर्डर्स इन प्रोटीन इन केस ऑफ अस, इन केस ऑफ ह्यूमन। जनरली क्या होता है जब एक डाइट प्रोटीन डिफिशियंट होता है तो वो बच्चे क्या होते हैं, आइदर वो क्वासियरकर या मैरास्मस से, मैरास्मस या क्वासियरकर का नाम सुने होगा, सुने होगा ना? यस सर, सुने। तो ये क्वासियरकर और जो मैरास्मस होता है ये प्रोटीन डिफिशियंट डाइट होगा। क्या फिशेस में भी होती है क्या क्वासियरकर और मैरास्मस? नो, बट इट इज अ पिन हेड डिजीज। पिन हेड डिजीज क्या होता है? जब आप पिन देखते हो तो पिन का जो हेड पोर्शन होता है वो लार्जर होता है और जो टेल पोर्शन होता है वो स्लेंडर होता है, यानी कि जो ग्रोथ होता है ना वो इम्बैलेंस्ड ग्रोथ होता है। जब आप एक फिश को देखोगे जो टेल रीजन होगा वो क्या होगा, वो स्लेंडर होगा, जो हेड रीजन होगा वो नॉर्मल या आपको पिन के तरह दिखेंगे, तो जिसको हम लोग पिन हेड डिजीज बोलते हैं। और दूसरा बात क्या होगा, ये रिटार्डेड ग्रोथ होगा, ग्रोथ जो है रिड्यूस होगा, क्योंकि अल्टीमेटली ये क्या होना है, आप लोग प्रोटीन एफिशिएंट रेशियो पढ़ते हैं हम लोग, या प्रोटीन ये क्या होता है, प्रोटीन कन्वर्सन रेशियो, यानी जितना प्रोटीन हम सप्लीमेंट कर रहे हैं ये कितना कन्वर्ट कर रहा है अपने फ्लैश में, ठीक है? तो ये कितना कन्वर्ट कर रहा है अपने फ्लैश में दैट वी हैव टू एस्टिमेट। तो यही चीज हम लोग देखते हैं कि मछलियों में डाइटरी एसेंशियल एमाइनो एसिड, अब ये प्रोटीन के थ्रू एसेंशियल एमाइनो एसिड सप्लीमेंट होता है, ठीक है? अब ये एसेंशियल एमाइनो एसिड कौन है? जनरली क्या होता है, यहाँ पे 10 एसेंशियल एमाइनो एसिड हैं जो आप लोगों आप अपने स्टडी से जानते होंगे। वो कौन कौन से हैं? मैट विल फ्लाई, MATPHLY, ठीक है? मैट विल फ्लाई, MATVILL and PHLY, दैट इज द एब्रीविएशन ऑफ M फॉर मिथियोनिन, H फॉर हिस्टिडीन, M for methionine, A for arginine, T for tryptophan, T for tyrosine, then will, V for valine, I for isoleucine, L for lysine, fly, P for phenylalanine, then P for phenylalanine, then H for histidine, then histamine is poisoning, this is not a amino acid, okay? Histidine converts into histamine, so histidine is a amino acid, okay? So phenylalanine, PH is phenylalanine, PH abbreviation of phenyl, okay? Phenylalanine, then so these are 10 essential amino acids that we have to look into: isoleucine, leucine, lysine. Okay, so this is the MAT will fly that you can remember it. Then we see the reason behind this. If we use an appropriate amount of feed proteins with these natural specific essential amino acid deficiency, then it may cause. Then second one is an appropriate levels of specific amino acids. If there is a excessive heat treatment of feed proteins during feed manufacture, तो क्या होता है? जब हम excessive heat treatment देंगे तो क्या होगा? There will be loss of denature हो जाए. Yes, very good. Apart from that, protein will denature. Then second one is from the chemical treatment of feed proteins with acids or alkalis.
जब केमिकल ट्रीटमेंट हम लोग करते हैं, जो हम लोग बोलते हैं वाटर सोल्यूबल विटामिंस एंड फैट सोल्यूबल विटामिंस, सो व्हेन वी ट्रीट दीज फीड इंग्रेडिएंट्स विद द केमिकल, देयर इज अ चांसेस ऑफ लॉस, देयर इज अ चांसेस ऑफ लूजिंग द वाटर सोल्यूबल विटामिंस और आइदर फैट सोल्यूबल विटामिंस. ओके, देन फ्रॉम द लीचिंग ऑफ फ्री एंड प्रोटीन बाउंड एमिनो एसिड्स इनटू द वाटर. अब हम लोग देखते हैं, आप लोग बहुत सारा सुने होंगे कि बहुत सारे लीप्स हैं या एक्सट्रैक्ट हैं जिसका हम लोग फीड प्रोटीन बनाते हैं, बट व्हाट आर दोज फीड इंग्रेडिएंट्स दैट इज प्रिपेयर्ड बाय विद द हेल्प ऑफ ल्यूसेनिया, ल्यूकोसेफाला, सेस्बेनिया एंड कैनावेलिया. ओके, तो अभी तक आप लोगों ने साइंटिफिक नाम तो सुना होगा, सुना है ना सभी लोगों ने? हेलो हेलो, लोगों ने तो सुना होगा ना, देर आर वेरी मच एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स अमॉन्ग द फीड इंग्रेडिएंट्स लाइक कॉटन मील में क्या होता है, साइक्लोप्रोपाइनिक एसिड होता है, तो वो सब एकदम. हाँ, इसके बाद तो ल्यूसेनिया होता है, लेकिन आप लोग देखे नहीं होंगे, मतलब आप लोग जानते नहीं होंगे कि ल्यूसेनिया क्या है, सिस्बेनिया क्या है, कैनावेलिया क्या है, ये आपके सराउंडिंग में है. आप लोग ऐसा ट्री देखो, एक बहुत बड़ी ट्री होती है जिसके अंदर देखे हुए हो, समझ में आ गया ना? तो यही जो है, ये ट्री को हम ल्यूसेनिया बोलते हैं. तो आज के बाद आपको पता चल गया कि ल्यूसेनिया आपके सराउंडिंग में ही है, इजंट इट? देन सेस्बेनिया, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, वाइल्ड टैमेरिंड बोलते हैं. टैमेरिंड मतलब होता है इमली, बट इट इज नॉट इमली, ये इमली जैसा ही पत्ते होते हैं इसके, बट इट इज फाउंड विद इन द वाइल्ड. ओके, तो तुम लोग वाइल्ड में ऐसे भी ये जंगली होते हैं, ये ऐसे कहीं भी तुम देखोगे उग जाते हैं. जब ये जब मोटे हो जाते हैं तो इतना हार्ड हो जाता है कि यू कैन यूज इट एज अ हैमर, तुम किसी चीज को तोड़ने के लिए यूज कर सकते हो, किसी को फेंक के मार दो तो चोट लगे. देन सेकेंड वन इज सेस्बेनिया. सेस्बेनिया को हम लोग गाछ मूंगा भी बोलते हैं, ठीक है? ये इसका ऐसा है, जो बीम देखते हो ना, ये बोरा जैसा, तो ये बिल्कुल बोरे जैसे लटकेंगे, और इसके फूल जो होते हैं वो कैसे होते हैं, ये बिल्कुल पिंकिश कलर के होंगे, ठीक है? ये भी वाइल्ड में मिलता है, तो इसी को हम लोग सेस्बेनिया बोलते हैं. और कैनावेलिया को हम लोग क्या बोलते हैं, तो कैनावेलिया जो होता है आपको जैक बीन भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है? इसमें आपका पर्पल कलर का एक फूल आप देखोगे कि ये होता है. तो ये सब जनरली क्या होता है, हाईली ये कंटेन करता है टॉक्सिक एमिनो एसिड्स, ठीक है? जैसे ल्यूसेनिया ये माइमोसिन रिच होता है, देन कैनावेलिया जो होता है वो कैनावेनाइन रिच होता है. तो इसको हम लोग क्या करते हैं, जनरली बॉयल करते हैं या फिर एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर्स इसको ट्रीट करते हैं, केमिकल ट्रीटमेंट करते हैं, ठीक है? तो वी हैव टू लुक इनटू, क्लियर? इससे क्या होता है, सर्टेन एसेंशियल एमिनो एसिड ऑल्सो एक्सर्ट टॉक्सिक इफेक्ट इन फिशेस व्हेन प्रेजेंट इन डायट्री एक्सेसेस. द रिपोर्टेड टॉक्सिसिटी साइंस फॉर अ डायट्री एक्सेस ऑफ ल्यूसीन दैट इंक्लूडेड scoliosis, deformed opocula, scale deformities, scale loss or spongiosis. So do you know what is scoliosis is? What scoliosis is? If we discuss about the scoliosis, we will go to the next, this one. You see, if we discuss about the scoliosis, scoliosis is the sideways curvature of spine or the vertebrate column. Okay? Lordosis is the normal outward, it is the inward curvature of the spine or the vertebrate column, or lumbar curvature, okay, or cervical curvature. Clear है या नहीं है? Scoliosis जो होता है ना, lateral curvature होगा, sideways curvature होगा. मैं कभी discuss भी किया था आप लोगों के साथ. ये sideways curvature कैसा होगा? जैसे किसी किसी को कभी कभी वो देखोगे कि उसका जो रिब्स होता है वो क्या होता है, टेढ़ा हो जाता है, तो साइड वेज कर्वेचर हो गया, ठीक है? साइड से टेढ़ी दिखेगी मछलियां. जो मछली देखते हैं, जो पॉन्ड में करते हैं, कभी कभी आप देखोगे कि हमारी मछलियां जो है वो टेढ़ी आ रही हैं, ठीक है? जनरली हम लोग न्यूट्रिशनल डिजीजेस को जब हम आइडेंटिफाई करते हैं तो देयर इज, वहां पे हम लोग दो तरीके से आइडेंटिफाई करते हैं. यदि ये इन्फेक्शियस डिजीज है तो आपको मास मोर्टेलिटी अकर होगी, वहां पर लार्ज स्केल मोर्टिलिटी हो सकती है, 2, 4, 5, 7, और सबके साइन सिम्टम क्या होंगे, लगभग एक जैसे होंगे. इन केस ऑफ न्यूट्रिशनल डिफिशियंट डिजीजेस में आपके जो फिशेस होंगे उसमें क्या होंगे, 1, 2 या
मुश्किल से 5-10% फीसेस जो है इन केस ऑफ सेमी इंटेंसिव कल्चर, जहां पे फीड सप्लीमेंट करते हैं और जो फीड जो फीसेस हैं वो किन पे डिपेंडेंट है, कहीं ना कहीं नेचुरल डाइट्स पे भी डिपेंडेंट है। तो ऐसी मछलियों में क्या होता है कि जो आपकी जो बीमारियां होंगी वो बीमारियां कुछ एक पॉपुलेशन होगा, सर्टेन पॉपुलेशन में आप दिखेगा, और ये जो पॉपुलेशन होगा ये पर्टिकुलर स्पीसीज स्पेसिफिक नहीं होगा, ये क्या होगा, ये लगभग आपको सभी स्पीसीज में, चाहे वो मृगल हो, ऐसे दिख सकते हैं कि एक मृगल हमारा टेढ़ा आ रहा है, या कभी रोहू है तो रोहू में भी कुछ दिख गया, मतलब ये लेकिन लिमिटेड सैंपल्स में होगा। तो ये क्या होता है ना, ये आपको एक साइन देता है, ये आपको एक एक हिंट देता है दैट व्हाट फीड यू आर सप्लीमेंटिंग इनटू योर एक्वाकल्चर फार्म दैट इज अनअप्रोप्रिएट, दैट इज इनअप्रोप्रिएट, दैट इज एंड दैट मस्ट नीड इंक्लूजन ऑफ एसेंशियल dietary components within these feed ingredients. Clear? ठीक है ना? अब हम लोग डायरेक्टली आते हैं, हम लोग ज्यादा डिस्कस नहीं करते हुए जो फोकस है कि न्यूट्रिशनल जब पैथोलॉजी की बात करते हैं, ये जो न्यूट्रिशनल पैथोलॉजी होता है वो जनरली आपके 6 कंडीशन आपको दिख सकते हैं। ये कौन कौन से कंडीशन हैं? पहला होता है स्कोलियोसिस और लॉर्डोसिस। स्कोलियोसिस और लॉर्डोसिस की जब हम बात कर रहे थे तो ये स्कोलियोसिस क्या है कि साइड वेज कर्वेचर और वर्टीब्रेट कॉलम, उसके कारण आपकी मछली का जो टेढ़ापन होगा वो पीछे से दिखेगा। लॉर्डोसिस, लॉर्डोसिस क्या होता है, ये इनवार्ड कर्वेचर और या लंबलर कर्वेचर या इसको सर्विकल कर्वेचर बोलते हैं, यानी कि अपसाइड डाउन होगा ये ऊपर नीचे, ठीक है। एक फिश है और उसको देखोगे ऊपर से नीचे की ओर टेढ़ा है, एक फिश है जो साइड से टेढ़ा है तो इसको हम लोग स्कोलियोसिस बोलेंगे, जो ऊपर से नीचे की ओर टेढ़ा हो उसको हम लोग लॉर्डोसिस बोलते हैं। इसके साथ साथ जो एक चीज आती है, मैं आप लोगों को उस टर्म से वाकिफ करवाना चाहूंगा, दैट इज द काइफोसिस। काइफोसिस क्या होता है, ये नॉर्मली आउटवार्ड कर्वेचर होता है और ये जनरली आपका थोरैसिक रीजन में होता है, ठीक है। तो ऐसे रीजन, ऐसे अभी तक काइफोसिस रिपोर्टेड नहीं है इन केस ऑफ फिशेस, बट इन केस ऑफ एनिमल्स यस इट इज रिपोर्टेड, ठीक है। तो क्या होता है काइफोसिस, मैं आप लोगों को बता देता हूं ताकि फ्यूचर में यदि कभी भी आपको ऐसा सैंपल दिखे थोरैसिक रीजन यानी अपर कुला के उधर गिल के पास में, यदि वहां पे वर्टिब्रल कर्वेचर आपको दिखता है, वर्टिब्रल कर्वेचर कैसा, बाहर की ओर निकला हुआ, ऊपर की ओर निकला हुआ, तो उसको हम लोग बोलते हैं काइफोसिस। तो हम लोग क्लेम कर सकते हैं कि फिश में ऑल्सो सो द काइफोसिस कैरेक्टरिस्टिक, ठीक है। तो हम लोग अब स्कोलियोसिस की बात करते हैं। यहाँ पे 6 डिजीजेस आप लोग देख लो, ये कॉमन है जो हमारे न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी से होती हैं। वो क्या होता है, या स्कोलियोसिस या लॉर्डोसिस होता है फर्स्ट। सेकेंड वन होता है कैटारेक्ट। कैटारेक्ट क्या होता है, आंखों का धुंधलापन, आंखों में सफेदी जैसा परत यदि तुम देखते हो तो उसको हम लोग कैटारेक्ट बोलते हैं, ठीक है। देन फिर हम लोग बोलते हैं फिन इरोशन, यानी कि जो मछली के पंख हैं, जो नीन का पक्ष भाग है या पूंछ भाग है जिसको फिन्स बोलते हैं, यदि उसमें इरोशन आ रहा है, ठीक है, जैसे दो मुहा बाल जैसे तुम लोग देखते हो, ठीक उसी तरीके से वो क्या होते हैं, जो एक फिन, जो फिन रेज होते हैं वो कटे फटे होंगे, ठीक है। जो जो कनेक्टिव टिश्यूज होंगे वो क्या होते हैं, इरोड हो जाते हैं एक फिन रेज को दूसरे फिन रेज से जो कनेक्ट करते हैं। देन फैटी लिवर डिजीज आप दिख सकता है, एक्सोप्थैल्मिया, लेकिन एक्सोप्थैल्मिया मतलब क्या होता है, आंखों का बाहर की ओर निकल जाना, ठीक है, इसको हम लोग एक्सोप्थैल्मिया बोलते हैं। देन फिश स्किन हिमोरहेज, फिन और स्किन हिमोरहेजेज, हिमोरहेजेज मतलब रक्त के छोटे छोटे धब्बे जैसे दिखना, जो फिन पे दिख सकते हैं या स्किन पे दिख सकते हैं। हम लोग स्कोलियोसिस की बात करते हैं तो स्कोलियोसिस जनरली किस किस से होता है, यहीं पे इन शॉर्ट एक समराइज कर दिए हैं ये किन किन चीजों से होता है। तो सबसे पहले यदि ट्रिप्टोफैन डिफिशियंसी होता है, हम लोग बोले थे मैट विल फ्लाई, मैट में MAT, तो एक हो गया ट्रिप्टोफैन और दूसरा होता है थ्रियोनिन। तो यदि ट्रिप्टोफैन डिफिशियंट होगा इट मे काउज स्कोलियोसिस। अदर इनग्रेडियंट्स लाइक इफ इट इज इफ इट इज डिफिशियंट विद द
mineral diet like magnesium, phosphorus. Apart from that, if it is lacking with the vitamin C or essential fatty acid. Essential fatty acid कौन-कौन से हैं? The essential fatty acid कौन-कौन से हैं? PUFA और HUFA, जिसको हम लोग बोलते हैं. जैसे कौन-कौन सा है PUFA? कोई बता सकता है? What is PUFA stands for? Polyunsaturated fatty acid. And what is PUFA? PUFA is highly unsaturated fatty acid. Clear? अब क्या होता है कि एसेंशियल फैटी एसिड जो होते हैं वो कौन सा होता है? कोई बता सकता है? व्हाट आर दोज एसेंशियल फैटी एसिड्स? लिनोलिक एसिड एंड लाइनोलेनिक एसिड, दीज आर द पॉली अनसैचुरेटेड फैटी एसिड. सो इफ दे लैकिंग विद इन दोज फीड इंग्रेडिएंट्स, दे मेक आउट लॉर्डोसिस. देन द टॉक्सिसिटी, the scoliosis or lordosis, if it happens, it may cause due to the deficiency of these essential amino acids, vitamins or minerals, or due to the toxicity of lead, cadmium, leucine, vitamin A, or if a fish oil is oxidized. Okay, yadi hum log fish oil use karte hain ya koi bhi aisa feed ingredient use karte hain और वो ऑक्सीडाइज्ड हो गया, तो जो फिश ऑयल कंपोनेंट है उस फीड में, हम लोग बोलते हैं ना जब फिश मील हम लोग बनाते हैं तो उसमें कितना प्रोटीन होना चाहिए, कितना फैट होना चाहिए, कितना मॉइस्चर कंटेंट होना चाहिए. इवन कि मॉइस्चर कंटेंट वो जितना ही कम से कम हो वो हम लोग मिनिमाइज करते हैं. तो ये क्या होता है, यदि मॉइस्चर कंटेंट हाई होगा तो क्या होगा, जो फंगल ग्रोथ हो जाएंगे फीड पे वो माइकोटॉक्सिन्स क्रिएट कर सकता है, माइकोटॉक्सिकोसिस डिजीज क्रिएट कर सकता है इन केस ऑफ फिशेस. यदि फिश ऑयल ऑक्सीडाइज हो गया तो ये लीड कर सकता है किसमें, स्कोलियोसिस या लॉर्डोसिस. ठीक है, सेकंड आते हैं हम लोग कैटारेक्ट पे. तो कैटारेक्ट डिफिशियंसी, इट इज कॉज्ड ड्यू टू द डिफिशियंसी ऑफ सर्टेन एसेंशियल एमिनो एसिड, दैट इज मेथियोनिन, ट्रिप्टोफैन और राइबोफ्लेविन. ठीक है, मेथियोनिन और ट्रिप्टोफैन ये एसेंशियल एमिनो एसिड है. जिंक, मैग्नीशियम, कॉपर, सेलेनियम, मैग्नीज, ये क्या है, एसेंशियल मिनरल्स हैं, दैट मस्ट बी सप्लीमेंटेड, एंड द विटामिन ए. सो इट मे कॉज कैटारेक्ट. हम लोग जानते हैं कि विटामिन ए की डिफिशियंसी से हम लोग को भी कैटारेक्ट होता है ना. इन सेम केसेस, इन केस ऑफ फिशेस दे ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम दिस डिजीज. क्लियर. नाउ सेकेंड वन इज द, इट इज कैटारेक्ट इज ऑल्सो कॉज ड्यू टू द टॉक्सिसिटी ऑफ द कोलाइन, कोलीन एंड oxidized as well. Okay, if a fish is reached with choline or a fish oil is oxidized, it can lead to the cataract. Then third one is the fin erosion. Fin erosion is caused due to the deficiency of lysine, tryptophan. ये देखो, ये हमने सीरीज में लिखा है. ये सीरीज में लिखने के पीछे रीजन है, the first and foremost component. यदि स्कोलियोसिस लॉर्डोसिस हो सकता है तो मोस्ट चांस है कि ट्रिप्टोफैन. यदि ये भी नहीं है तो सेकंड हो सकता है कि वो मैग्नीशियम से हो रहा या फास्फोरस से हो रहा. तो हम लोग को ये हमेशा चेक करना होता है कि क्या, यदि हो सकता है कि कभी कभी स्कोलियोसिस या लॉर्डोसिस दिख जाए तो हो सकता है वहां पे पॉन्ड की जो वाटर का हार्डनेस है वो कम हो. ठीक है, इसीलिए हमने मैग्नीशियम भी लिखा है, तो आप लोग को ये चेक करना. देन हम लोग फिन इरोशन की ठीक उसी तरीके से हमने सिक्वेंशियली इसको लिखा है, एंड यू मस्ट गो थ्रू. Then it may cause toxicity of lead. यदि lead toxicity होगी, then also it may cause fin erosion. Then lack of vitamin A or excessiveness of vitamin C, it may cause toxicity. Toxicity यहाँ कहने का क्या मतलब है, यदि excessive supplementation आप किसी चीज को दे रहे हो तो ये lead करेगा toxicity. यदि deficiency है तो वो deficiency से disease cause करेगा. ठीक है, clear? Clear है ना? ठीक है, टॉक्सिसिटी जब एक्सेसिवनेस, यानी ईच एंड एवरीथिंग इज एक्सेस मे काउज पॉइजनिंग. ओके, देन फैटी लिवर डिजीज कैन काउज ड्यू टू द डिफिशियंसी ऑफ कोलीन, एसेंशियल फैटी एसिड. अब यहां देखिए, कोलीन यदि आप ये डिफिशियंट है देन इट मे काउज फैटी लिवर, यदि एक्सेसिव है इट मे काउज कैटारेक्ट. ओके, देन if fish oil is oxidized it may lead to again fatty liver disease. Then
Fifth one is exophthalmia. It may cause due to the deficiency of pantothenic acid. Then second one is niacin, folic acid, vitamin A and vitamin E. The second one, if fish oil is oxidized, it may also lead to exophthalmia. You just see the most of reason. If fish, how much oxidation of feed is important for us? Because if a fish meal is oxidized enough, it may lead to toxicity of variety kinds of disease. Okay, like that is scoliosis, cataract, fin erosion nahi bhi ho sakta hai, but fatty liver, aap exophthalmia dekho, fin skin hemorrhages dekho, theek hai? But generally aap 5 lakshan to dekhi sakte ho, yadi fish oil oxidized ho gaya feed meal mein. Phir hum log aate hain fin skin hemorrhages pe. It is fin skin hemorrhages caused due to the riboflavin, pantothenic acid, niacin, thiamine, inositol, vitamin C, vitamin A, vitamin E. Okay, then again the hemorrhages can also cause due to the toxicity of oxidized fish oil. Clear? So this was the summary of overall your deficiency or excessiveness of nutrition within a diet, within a supplementary diet. Clear? Clear? Yes, sir. Okay. So just see, these are some of the specific signs that suppose a feed is deficient with lysine, it may lead to dorsal or caudal fin erosion as well as mortality. If it is deficient with methionine, it may lead to cataract. If it is deficient with the tryptophan, it may lead to several diseases. You see. Okay. Then other essential amino acids like leucine, isoleucine, lysine, arginine, and histidine, that may lead to the increased mortality and incidences of lordosis. So now you can read out. I have already told you the summary, and this PPT is already uploaded into your BASU website. You can download it and you can study. Okay, otherwise I will provide it into your WhatsApp group and you can go through it. So if you have now any question regarding this, you can ask. You see, what is the nutritional pathology? We will see. Different signs and symptoms that we can come to know that whether a fish is caused due to the nutritional deficiency, like, hello? Like, yes. Accumulation of mallory bodies within the cell. Mallory bodies. You can observe these mallory bodies within this. Now see, you just see the edema, edematous lesion. Okay. So these are certain. You say, what organ is this one? Can anyone say? Ab tum log dekh karke batao ki ye slide kis cheez ki slide hai? Kis cheez ki slide hai? No. This is a liver. This is a hepatocyte. Liver, sir. Yes. What slide is this? Anyone? It is increased. It is also liver. Okay. So ye just isko zoom kiya gaya. You see. You can easily look the hepatobiliary ducts, the pancreatic ducts. Tum log abhi slide nahi bhi dekho because all of you are going to learn this in your pathology, specific pathology class in case of masters. So you just see, you can see the accumulation of mallory bodies within the cell, the dark brown coloration. Okay. What is this? So there are ample slides, you can go through it. And at first you try to identify what
organize this one. Actually, we need to perform a histopathology. Then only we can come to learn what organ is this one, and we can identify. Okay. So I will stop this. So hello. So I'll stop this with this slide. So better to discuss. Sir, आप जितना भी पढ़ाए सब नॉन इन्फेक्शियस है. Yes, non-infectious. देखो, infectious हम लोग डिजीज को दो पार्ट में डिवाइड करते हैं. एक infectious डिजीज. उस समय आवाज नहीं आ रहा था, सर कट गया था. अच्छा ठीक है. हम लोग जब भी डिजीज की बात करते हैं, they can be classified into two categories. The first one is infectious, the another one is non-infectious. So infectious disease is generally caused by the variety of pathogens. That may be a parasite, that may be a bacteria, that may be a virus, or maybe a fungus. So infectious disease, how can we tell that this disease is infectious one? If disease is hello, यदि डिजीज जो है एक स्पीसीज से दूसरी स्पीसीज में स्प्रेड होती है, ठीक है, और वो मास स्केल पे मॉर्टेलिटी और साइन सिम्टोम आपको दिखते हैं, तो हम लोग क्या बोलते हैं उसको, उस डिजीज को इन्फेक्शियस डिजीज हम लोग बोल सकते हैं. एट फर्स्ट इंस्टेंस, एट अ फर्स्ट ग्लिम्स, वी कैन से दैट द डिजीज इज कॉज्ड ड्यू टू, द डिजीज इज कॉज्ड ड्यू टू इन्फेक्शियस पैथोजन, एंड दे आर इन्फेक्शियस इन नेचर. लेकिन इन नॉन इन्फेक्शियस डिजीज कौन होते हैं, जो एक एनिमल से दूसरे एनिमल में फैलते नहीं है, क्योंकि ये इंडिविजुअल प्रोजेनी पे डिपेंड होता है कि वो कितना डाइट ले रहा है, वो क्या डाइट ले रहा है, एनवायरमेंट में क्या है जिनकी वजह से ये हो रहा है. क्लियर? अब क्या होता है, जब हम लोग एनवायरमेंटल पैरामीटर्स के बारे में बात करते हैं, जैसे सपोज एक एनवायरमेंटल पैरामीटर डिजॉल्व ऑक्सीजन से पूरा डिफिशियंट है, तो सारी की सारी ब्रेक हो गई, बीच में वॉइस ब्रेक हो गया था सर, पता नहीं कुछ नेटवर्क कनेक्टिविटी बराबर हो जाता है सर.